अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये मैंने इस फ्रिज की आज कैपी चेक की है। टोलेंस की फ्रिज है। ये मैंने ऊपर टेप लगा दी है। माशाल्लाह कूलिंग में बर्फ जमा दी है इसने। इसका कंप्रेसर भी चेंज हुआ है। यहाँ से कैपी गई है नीचे। यही कंप्रेसर लगा। माशाल्लाह अच्छी कूलिंग होगी।